जय भीम दोस्तों, एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। बहुजन समाज पार्टी की पहली रैली आगरा में होगी। जी हां, दिनांक 2 फरवरी को बहन मायावती की आगरा में होगी पहली रैली। ये जानकारी बसपा के महासचिव सतीश चंद्र मिश्रा ने एक ट्वीट के माध्यम से दी। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि दिनांक 2 फरवरी को बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष बहन मायावती की आगरा में कोविड नियमों का पालन करते हुए रैली होगी। जी, वो रैली को संबोधित करेगी। रैली का स्थान और समय बाद में मीडिया को बताया जाएगा। जी, ये जानकारी सतीश चंद्र मिश्रा ने अपने एक ट्वीट के माध्यम से दी है। अब तक बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता बहन मायावती की रैली की बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे थे। अब वो इंतजार खत्म हो गया है। बहुजन समाज पार्टी की रैली अब 2 फरवरी से आगरा से शुरू होगी। आप देख रहे थे जय भीम इंडिया न्यूज़। अगर आपने जय भीम इंडिया न्यूज़ को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया कर लीजिए तथा बेल आइकॉन का बटन भी दबाइए तथा चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। जय भीम।